तुम्हें पता है नकल्स क्रैक करने से आवाज क्यों आती है? मैं बताती हूँ। हमारी फिंगर्स के अंदर होता है सिनोवियल फ्लूइड। तो ये एक स्लिपरी सा फ्लूइड है जो कि हमारी मूवमेंट को स्मूथ बनाता है। और इस फ्लूइड के अंदर होता है हाइलुरोनिक एसिड जो कि लिब्रिकेशन प्रोवाइड करता है और हमारे जॉइंट्स को फ्रिक्शन फ्री बनाता है। तो हम जब अपने जॉइंट्स को खींचते हैं, घुमाते हैं, तो इन जॉइंट्स के अंदर का प्रेशर कम हो जाता है और इस प्रेशर ड्रॉप की वजह से हमारे सिनोवियल फ्लूइड के अंदर CO2 जैसे गैसेस के बबल्स बन जाते हैं। और जब ये गैस बबल्स कोलैप्स करते हैं तभी आती है ये क्रैक की साउंड और इसी प्रोसेस को बोलते हैं कैविटेशन। तो इसको लर्न कर लो और दोस्तों को शेयर कर लो। ऑल द बेस्ट।